સંદેશભૂમિ મહારાષ્ટ્રના ધૂળેથી નીકળેલી ડોક્ટર બાબા બાબાસાહેબ આંબેડકરની અસ્થિ કળશ યાત્રાનું સુરત જિલ્લાના બારડોલી ખાતે ભવ્ય સ્વાગત કરવામાં આવ્યું ડોક્ટર બાબા સાહેબ આંબેડકરની અસ્થિ કળશ યાત્રા શનિવારે સંદેશભૂમિ મહારાષ્ટ્રના ધૂળેથી સુરત જિલ્લાના બારડોલી ખાતે સાંજે પાંચ વાગે આવી પહોંચી હતી આ ઐતિહાસિક ક્ષણના સાક્ષી બનવા નગરના જન્માને સુમટી પડ્યા હતા બારડોલીના તલાવડી સ્થિત બાબા સાહેબ આંબેડકર ચોક ખાતે બહુજન સમાજના અગ્રણીઓ અને ગણમાતીય નાગરિકોએ અસ્થિ કલશનું સન્માનપૂર્વક સ્વાગત કર્યું હતું ते मजबाबा साबा अंबेडकरनी प्रतिमा ने पुहार करी पूजा अर्चना क्रम आवती पंतेजी द्वारा प्रार्थना बाद सोवे बाबा साहेब ना जयकारों साथे अस्थि कलश पर पुष्पांजलि अर्पण करी मान वंदना करी थी आज हम डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर संदेश भूमि दुलिया महाराष्ट्र से लेकर संकल्प भूमि बडोदा यहाँ तक हमने डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर इनकी अस्थिया जो है जो संदेश भूमि में है वो अस्थिया हम दर्शन के लिए बड़ौदा संकल्प भूमि ले जा रहे हैं और हम जाते जाते हमारे महाराष्ट्र से सोनगढ़ व्यारा बारडुली तो आज हम बारडुली के अंदर आए हैं और यहाँ पर बाबा साहब अम्बेडकर जी के जो अनुयायी है उन्होंने अस्थि कलश यात्रा का जोर शोर से स्वागत किया है आज हमारे सारे जो टीम है हमारी यहाँ में पूज्य बनते आनंद थेरो बनते आनंद मैत्रे बनते दम्बानंद बनते संगानंद और मैं खुद आनंद सहिंदा ने इस सारे प्रोग्राम का मैं प्रमुख आयोजक हु हमारे विजय भामरे दीपक शिरसा दीपक नगराडे दिनेश भाई पगारे बाळासाहेब अहिरे नाना जगताप आबा अमृत सागर अशोक भैसाने भीमराव बोरसे सर हर्षबोध मोरे सर काशीनाथजी शिंदे राजेंद्र अप्पा अहिरे मधुकर निकुंबे साहेब राजेंद्र डोडरे साहेब नितिन बिराडे संदीप जाधव दीपाली जाधव संगीता रामराजे मानसी जाधव सुनंद भामरे सर सारे टीम हमारी अस्थिकलाश यात्रा के लेकर जा रहे हैं। हम हम आ, कल हम सूरत में रहेंगे सूरत में भी वो हमारा हॉल्ट होगा उसके बाद पूरा सूरत शहर होने के बाद हम परसों 22 तारीख को हम बड़ौदा के लिए जाएंगे हेमा ठाकुर बार्डोली